बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अहमद बर्ड वाले आज आपके लिए माशाल्लाह बहुत अच्छी एक गेम लेके आए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इस गेम में माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे कबूतर हैं। माशाल्लाह बहुत सारे इसमें बिल्कुल वाइट भी हैं, जौंसरे भी हैं, मोतियों वाले भी हैं, उसके बाद लाहौरी कबूतर भी हैं, कलसिरे। और ये एक और गेम आप लोगों के लिए माशाल्लाह बिल्कुल कबूतर माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। आप इनका रिज़ल्ट दे सकते हैं। इनमें चपड़े हैं और शासरे हैं और माशाल्लाह कलसिरे कबूतर हैं, बहुत प्यारे। जौंसरे भी हैं, बटेरे भी हैं। तो आप लोग इनका भी शो करें, माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। स्क्रीन पे मैं अपना नंबर दे रहा हूँ। जिन भाइयों को ये पूरी गेम चाहिए वो भाई मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। और हमारा यूट्यूब चैनल सुपर मौलवी के नाम से उसे भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया आपका। तो माशाल्लाह देख सकते हैं आप। अपने मेज़बान एहसान अली को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।